हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। इस वीडियो में आपका बहुत ज़्यादा स्वागत है। आज की वीडियो में मैं बात करूंगा, अगर आपके आईफोन की या किसी भी फ़ोन की, जैसे एंड्रॉयड फ़ोन हो या आईफोन हो, उसकी अगर आवाज़ कम हो गई है, आपको स्पीकर प्रॉब्लम देखने को मिल रही है, आप उस चीज़ को कैसे फ़िक्स कर सकते हो। जैसे लेट अस अज्यूम ये मेरा आईफोन 11 था और आईफोन 11 है अभी भी, सो इस फ़ोन की ना मेरे को स्पीकर्स की काफ़ी कम आवाज़ आती थी। सो मैंने इस चीज़ को फ़िक्स किया है और कैसे किया है आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। सो सबसे पहले गाइस, दो चीज़ें हैं। आप अपने फ़ोन की स्पीकर की आवाज़ को यहाँ से भी फुल कर सकते हो, बटन से भी फुल कर सकते हो। सेटिंग्स में जाकर, साउंड्स एंड हैप्टिक्स में जाकर इस ऑप्शन को, अगर आपकी केस में ऑप्शन ऑन है, इसको ऑफ़ कर दो और यहाँ पर ये आवाज़ को फुल कर दो, रिंगटोन एंड अलर्ट को, और फिर अपने बटन से ये आवाज़ फुल करो। आपकी आवाज़ फुल हो जानी चाहिए। अगर नहीं हो रही तो अब आपको करना क्या है, अब आपके केस में क्या हुआ है कि स्पीकर्स, या तो आपका कोई स्पीकर ख़राब हो गया है जो बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रही, राइट, या फिर वो तो फिर आपको, अगर आपका स्पीकर चेंज होगा तो फिर आपको चेंज करवाना पड़ेगा ऑफकोर्स शॉप से या मार्केट से। सो अगर आपके फ़ोन में आवाज़ कम आ रही है तो आप क्या कर सकते हो, अपने फ़ोन का स्पीकर साफ़ कर सकते हो, टूथब्रश लो, और फिर आप सेकंड चीज़ क्या यूज़ कर सकते हो, या तो पेट्रोल यूज़ कर दो या एसीटोन यूज़ कर दो। जो नेल पॉलिश रिमूवर होता है ना, लिक्विड वाला, वो एसीटोन होता है। सो आप एसीटोन भी यूज़ कर सकते हो, पेट्रोल भी यूज़ कर सकते हो, या अल्कोहल। शराब की बात नहीं कर रहा, अल्कोहल की बात कर रहा हूँ। सो लिक्विड अल्कोहल आप यूज़ कर सकते हो। सो यहाँ पर आपको ना अपना ब्रश डिप करके एसीटोन में या पेट्रोल में आपको थोड़ा सा उसको स्प्रिंकल कर देना। कुछ ज़्यादा, इतना ज़्यादा वेट नहीं होना चाहिए आपका ब्रश कि आपके फ़ोन के अंदर पेट्रोल चला जाए, क्योंकि हो सकता है कि वो फिर डिस्प्ले डैमेज कर दे। क्योंकि अगर जो आपके फ़ोन की ओलेड डिस्प्ले है तो वो ख़राब नहीं होगी। जैसे ये आईफोन 11 है, इसकी एलसीडी डिस्प्ले है, पेट्रोल अंदर जाएगा ज़्यादा तो डिस्प्ले ख़राब हो सकती है। सो आपको डिप करना है, थोड़ा सा स्प्रिंकल कर दो, इतना भी ज़्यादा नहीं कि आपके ब्रश के ऊपर पेट्रोल हो ही ना। सो आपको इसको ना क्लीन करना है। ये भी वेंट क्लीन करो, ये भी वेंट क्लीन करो, चार्जिंग जैक भी क्लीन कर लो, और ऊपर वाला स्पीकर भी क्लीन करो। जिस जिस जगह पर आपको मैश दिख रही है, जैसे यहाँ पर भी मैश है, इसको भी क्लीन करो। ऐसी ऐसी जगह पर आपको ना अपना बिल्कुल 4 से 5 मिनट तक क्लीन करो एक एक मैश को, और आपका फ़ोन आपको रिज़ल्ट देगा वापस। अगर आपका स्पीकर ज़्यादा क्लॉट हो रखा है, ज़्यादा ही अगर भरा हुआ है, तो आप किसी शार्प मेटल से स्पीकर की मैश को डैमेज नहीं करना। जैसे लेट अज्यूम यहाँ पर मेरे स्पीकर में मान लो बहुत ज़्यादा गंद भर रखा है, लेट अज्यूम, तो आपको ऐसे उसको अंदर प्रेस नहीं करना, ऐसे कोई शार्प मेटल लो, उसको डैमेज नहीं करना अंदर उसकी मैश को, कि उसको अंदर ख़राब नहीं करना। उसकी मेटल की मैश होती है, आपको जस्ट स्लाइटली ऐसे राउंड घुमाना है हर वेंट के अंदर, और जो डर्ट है उसको बाहर निकालना है। पहले आप चेक कर लो, सनलाइट में क्लीन करो तो ज़्यादा बढ़िया है। पहले चेक कर लो कि अगर स्पीकर में डर्ट है तो ही वो मेटालिक यूज़ करो टूल, वरना सिर्फ ब्रश ही यूज़ करो। 2-3 बार डिप करो, स्प्रिंकल करो थोड़ा सा, और फिर क्लीन करो, तो आपको लिटरली परफॉर्मेंस जो है ना इम्प्रूव देखने को मिलेगी स्पीकर की। सो इसी तरीके से आप अपने स्पीकर को, ऊपर वाले स्पीकर को भी क्लीन करो। 1 मिनट से काम नहीं होगा। अगर आप बोलोगे कि मैं 2 मिनट में ऐसे क्लीन कर लूँ, दैट्स इट, काम ख़त्म हो जाएगा, तो वो इतना ज़्यादा बढ़िया क्लीन नहीं होगा। आपको टैप्स करने हैं पहले, क्योंकि जो स्पीकर्स के वेंट्स हैं ना, मैश के सर्कल्स हैं, उसमें से आपको डर्ट बाहर निकालनी है। पहले टैप करो सीधा, ऐसे टैप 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 स्पीकर की मैश के ऊपर, और फिर आप स्लाइड करो, तो आपकी जो डर्ट है ना वो क्लीन हो जाएगी स्पीकर की मैश में से। सो ये वर्किंग मेथड है। मैं हर बार अपने स्पीकर्स इसी तरीके से क्लीन करता हूँ, और जेन्युइनली रिज़ल्ट्स देखने को मिले हैं मेरे को, वर्किंग रिज़ल्ट्स। सो आपको भी यही मेथड यूज़ करना है। आई होप गाइज़ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग, थैंक यू सो मच गाइज़।